today there's a special mention for Shri Dilip Desai ji, who has very, very generously contributed a sum of rupees 50,000 for this modest effort of ours. Thank you so much, sir. Thank you very much. He and his wife, Shri Pragna Desai ji, are music lovers, and he has been very, very supportive of our effort, and he has promised us a sum of 10,000 for every bet henceforth. Thank you so much. That is very, very generous. Today we are starting with our first vocal betta. We have with us Shri Bhavik Mankad ji. He is a child prodigy. He started learning at the age of 10. Yes, why not? From Shri Kishore Chotalia ji, and then under Shri Jai Sevak ji, a Sangeet Visharad, and he is also an engineering graduate. He is a biotechnology graduate, right? And he is now, of course, pursuing full-time music, and has finished his MA in Hindustani classical, and from Bharatiya Vidyapeeth Pune. And currently he is teaching in Parul University as associate professor, assistant professor. He is also been now under the tutelage of Pandit Arun Kasharkar, who is a veteran vocalist of the Agra, Gwalior, Jaipur Gharana for the past 7 years. And he is currently training in the final nuances of Khayal Gaiki under the able guidance of Professor Ojas Pratap Singh, a senior disciple of Padma Shri Pandit Ulhas Kasharkar ji. Bhavik ji is serving, of course I mentioned that he is an assistant professor, and he is doing his PhD from University of Delhi as a senior research fellow, with a senior research fellowship through the UGC grant. He has performed in various organizations like Sapta Sangeet, Swar Yatra, Anand Shri Pratishthan, Sur Milan, a lot of programs, and participated in Baithaks in Mumbai, Nashik, Rajkot, Jamnagar, Palanpur, etc. We are very proud to have him. And in Sangat, I would like to call upon Tripti ji to welcome Shri Bhavik Mankad ji. On the harmonium, we have Shri Nilay Salvi ji. He is a disciple of Tanmay Dev Chakke ji, and he has accompanied a lot of veteran vocalists and also given solo performances. So we have an upcoming young talent here. I would request Chirag Solanki ji to please welcome him. And on tabla, we have Shri Dushyant Rupolia ji, who also is a faculty with Music College and has given a lot of solo performances. And despite his young looks, he is a senior performer. Welcome everyone. बहुत अच्छा गाते हैं, yes, हमको सिखाते हैं, try करते हैं सिखाना. So welcome and enjoy the performance. And of course, on Tanpura we have a very promising student, Shri Ronit Kumar Rai.
So Ronit is pursuing bachelor's in our college, and currently he is in second year, I think, yeah? Third year. थर्ड ईयर में बहुत अच्छा गाता है और बहुत प्रॉमिसिंग स्टूडेंट है. एंड ऑफकोर्स आई हैव टू मेंशन कि अभी रिसेंटली आपको पैलेस में जो अभी इवेंट हुआ था उसमें एकमात्र आप छात्र थे जिन्हें स्कॉलरशिप मिली वॉथ ₹50,000. शुरू करने से पहले सिर्फ एक ही मिनट में मैं तहे दिल से फिर से एक बार दिलीप सर का बहुत धन्यवाद करता हूँ. मैं थोड़ा एक्सप्रेसिव शब्दों में एक्सप्रेसिव कम हूँ, परंतु मैं होल हार्टेडली आपका जितना भी धन्यवाद करूँ वो कम है, क्योंकि जो आपने किया है वो पैसा, मैं मानता हूँ कि पैसा तो एक ज़रूरत है, परंतु इतना बड़ा दिल रखना और ना सिर्फ पैसे से परंतु मोरली भी सपोर्ट करना और नए नए आइडियाज़ देना कि ये कीजिए, ऐसा भी कर सकते हैं, ऐसा भी कर सकते हैं, तो ये मुझे लगता है कि आप इस इनिशिएटिव के लिए गार्जियन के तौर पर हमारे ये आए हैं और वी रियली थैंक यू. और आप सभी का धन्यवाद कि आप इतनी बड़ी संख्या में आए और इस इनिशिएटिव को, बस आपकी एक ही सपोर्ट की ज़रूरत है, वो है आपकी प्रेजेंस, कि हर महीने आपकी इस बैठक में अगर प्रेजेंस रहे तो आर्टिस्ट को भी एक उसका उत्साहवर्धन होता है और हमें भी लगेगा कि हमारा प्रयास जो कहीं ना कहीं सही दिशा में जा रहा है या सफल हो रहा है. ऑफ कोर्स चिंतन भाई आज हमारे बीच में, चिंतन भाई हैं, चिंतन जी बहुत ही अच्छा ध्रुपद गाते हैं और हम सभी उनसे इंस्पायर होते हैं उनको सुनकर. एंड आप पंडित उदय भवालकर जी के सीनियर डिसाइपल हैं, सो थैंक यू सो मच फॉर योर काइंड प्रेजेंस. ज़्यादा वक्त ना लेते हुए हम शुरू करेंगे भावुक जी से. टू बी ईयर बड़ौदा की ऑडियंस के बारे में सालों साल से सुनते हैं और यहाँ का एक कल्चरल एनवायरनमेंट जो है उसके बारे में, इट इज़ एवरी म्यूजिशियंस ड्रीम टू बी हियर इन दिस सिटी एंड परफॉर्म इन फ्रंट ऑफ द डिसर्निंग ऑडियंस. इट रेयरली बिकम्स अ परफॉर्मेंस, इट बिकम्स अ टेस्ट ऑफ द म्यूजिशियंस कैलिबर एंड आई फील, I hope I am able to do justice to where I'm sitting today. It has been less than a month that I have shifted to Baroda, and I feel that Baroda has welcomed me with open hands, with both hands, and I'm grateful to be here. गाने की शुरुआत मैं राग पूर्वी से कर रहा हूँ.
कॉन्सर्ट्स में, बैठकों में थोड़ा कम गाया बजाने जाने वाला राग है आजकल, इतना पुराना प्राचीन बड़ा राग होने के बावजूद। तो इसमें पारंपरिक विलंबित ख्याल दिलिया नगरवा जस गाओ, जो कि विलंबित तिलवाड़ा में निबद्ध है, और उसके बाद एक द्रुत चीज, पारंपरिक चीज मध्य में तीन ताल में, बनत बनाओ बन नहीं आ। इजाजत जय ना।
नगर वाला
Just a
Oh.
Bana ta bana ho bana nahi aave har ke bina
Yeah.
खास साहब उस्ताद विनायत हुसैन खान साहब की एक चीज पसंद है। Yeah.
आज हम सब सुनने बैठे।
ऐसी स्थिति के बाद कुछ बोलना वो मैं समझता हूँ ठीक नहीं रहे। बोलना तो क्या है सर, ऐसा गाना सुनने के बाद निशब्द हो रहा है, तो अभी शब्द नहीं, बस अभी ये एक जो ये एक शांति है, एक होती है, एक होता है हाहाकार, एक होता है मौन। तो जो गाने के बाद ये मौन है, मैं इसको भंग करना नहीं चाहता। आप सभी का आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपको मैं शुक्रिया अदा नहीं करूँगा, क्योंकि वो करने से आपकी जो सेवा है वो तो मैं समझता हूँ छूटी पड़ जाएगी, इसलिए मैं शुक्रिया अदा नहीं करूँगा। और आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद कि इतनी बड़ी संख्या में आप लोग आए, इतना पेशेंटली सुना आपने, उनका गाना था ही उस लायक कि कोई भी मैं देख रहा था कि एक भी अपनी जगह से हिला नहीं, तो ये उनके गाने में ऐसी ऐसी शक्ति, और साथ ही साथ हमारे आप यहाँ वहाँ बन गए मेरे प्रिय भाई श्री निलय सालवी साहब, वो ये तो हमारे बहुत करीबी हैं, इसलिए बहुत एक बार के बोलने पर आ गए, परंतु आप पुणे से खासकर दो दिन बाद आने वाले थे, पर हमारे आग्रह पर क्या हमारे आदेश पर आप एक बार के आदेश पर आप आ गए यहाँ पर, मैं आपका भी शुक्रिया अदा नहीं करूँगा। और बस आप सभी से यही प्रार्थना है कि इस यज्ञ में हमारे शामिल हो जाएं आप, और
बस इसी के नाते एक छोटा सा अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ कि ये जो बैठक का कॉन्सेप्ट है ये हर महीने के पहले संडे हम इसे ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, ऐसा हमारा अनुष्ठान है। और होपफुली ये अभी तीसरी बैठक हो चुकी है यहाँ संपन्न, चौथी बैठक अगले महीने पहले संडे को हम करने वाले हैं। उसके लिए 31st August ओके, तो नेक्स्ट वी वुड कंडक्ट 31st July ऑल राइट। तो अगली हम 31st July को, आप देखिए अभी से हम डिक्लेयर कर देते हैं 31st July को हम मिलेंगे सब। और इस कार्य के हेतु मैं एक अनाउंसमेंट ये करना चाहता हूँ कि वी आर डूइंग इट बाय आवरसेल्फ, इट्स अ सेल्फ फंडेड बैठक, जो हम खुद का जो भी हम 6-7-8 लोग हैं वो मिलके जो भी कंट्रीब्यूट करते हैं सभी ऑर्गेनाइजेशन। सो अभी से इस बैठक से हमने ये एक इनिशिएटिव ये साथ में ये भी लिया कि अगर किसी की इच्छा अनुसार कोई भी अगर कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहता है या डोनेट करना चाहता है लाइक गरीब सर सच अ बिग अमाउंट, तो अगर आप में से कोई भी डोनेट करना चाहता है दैट डोनेशन स्टार्ट्स फ्रॉम 1 rupee, 1 rupee से लेके आपकी जितनी श्रद्धा हो वो अगर आप करना चाहें तो वी आर द बॉक्स। तो अगर किसी की भी इच्छा हो तो अगर आप डिजिटली करना चाहते हो तो वी हैव स्कैन कोड, अदरवाइज वो चेक तो है ही उसमें, तो किसकी भी इच्छा हो तो वो कंट्रीब्यूट कर सकता है। अंत में कमल भाई का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, उनके बिना ये प्रोग्राम इतना सफल नहीं होता था। और एक बार के बोलने पर वो मेरे अब तो पड़ोसी हो गए हैं, मेरे बाजू वाले फ्लैट में रहते हैं, मुझे ज़्यादा मशक्कत नहीं करनी पड़ती है, मैं बाजू में खटखटा के बोल देता हूँ भैया साउंड ले आना लगा। ये उनका अपनापन है कि इतने शॉर्ट नोटिस पर उन्होंने वो एग्री हुए और हमको इतनी बढ़िया, खैर उनके साउंड में कभी भी हमको कोई बोलने की ज़रूरत पड़ती नहीं और आज भी ऐसे ही हुआ, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर। और आने वाले समय में भी उम्मीद करते हैं आप इसी तरह से अपना सहयोग देते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। और आपने बजवाया मैं तो क्या मुझे तो कुछ आता नहीं है। एंड ऑफ कोर्स रौनक बहुत अच्छा सब लगाया।